तो गाइस आज हम बात करेंगे एक ब्लूटूथ स्पीकर के बारे में। तो ये बोट का ब्लूटूथ स्पीकर है और इसका मॉडल है स्टोन 620 और ये मैंने परचेज किया था एक हफ्ता पहले। तो सोचा क्यों ना इसका अपना एक्सपीरियंस कर लें और आपको ऑनेस्ट रिव्यू दें कि ये लेने लायक है कि नहीं है, क्योंकि ये 1500 के अंदर में आता है और ग्रेट इंडियन फेस्टिवल का भी डील चल रहा है, 21 अक्टूबर तक एक्सटेंड कर दिया गया है। तो मैंने परचेज किया वैसे 1400 रुपए में 100 रुपए कैशबैक के साथ में। तो सबसे पहले इसका बात करते हैं ये अनबॉक्सिंग का। तो इसके बॉक्स के अंदर में सिर्फ आपको एक स्पीकर मिल जाता है जो कि ये है, अनबॉक्सिंग नहीं करेंगे। उसके साथ में आपको मिल जाता है टाइप सी टू यूएसबी केबल और ऑक्स टू ऑक्स केबल मिल जाता है और उसके साथ में कुछ मैनुअल बुक्स भी मिल जाएगा जो कि मेरे काम का तो है नहीं। तो अगर बात करें इसकी फिजिकल रिव्यू के बारे में तो ये एक कॉटन फिनिशिंग के साथ में आता है जो सिक्स साइड में आप रबर सिलिकॉन के साथ में फिनिशिंग में देखने मिल जाता है। तो ये कॉम्पैक्ट में है, राउंड शेप में, और राउंड शेप में एक घाटा भी है कि आप इसको होल्ड कैसे करेंगे, क्योंकि साइड में आपको बूफर का फीचर्स देखने मिल जाता है जो कि बोट का लोगो के साथ में है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ बटन्स देखने मिल जाएगा जो कि एक पावर बटन है, प्लस माइनस का वॉल्यूम बटन है और मोड बटन है जिसे आप FM से स्विच कर सकते हैं। उसके साथ में आपको माइक भी है, यानी आपको TWS का फीचर मिल जाएगा, यहाँ पर कॉलिंग भी आप बात कर सकते हैं। और इसके यहाँ पर अगर निकालेंगे तो यहाँ पर कुछ पोर्ट्स मिल जाएगा जिससे आप एक्सटर्नली कोई डिवाइस लगा के आप स्पीकर को यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक टाइप सी का केबल है जो कि चार्जिंग प्लग है, और यहाँ पर USB केबल जो कि पेन ड्राइव से आप गाना सुन सकते हैं, और ये ऑक्स केबल जो कि आप नॉन ब्लूटूथ डिवाइस अगर होगा तो उससे कनेक्ट करके आप इसमें स्पीकर को यूज कर सकते हैं। और इसका वेट का अगर बात करें तो ये 520 ग्राम का है जो कि आधा किलो का, और इसका जो लेंथ है 7.5 इंच का है और विड्थ है 2.5 इंच का, जो कि आपको कॉम्पैक्ट देखने में लगता ही है, हाथ में आराम से ये फिट हो जाता है। तो ये तो फिजिकल रिव्यू के बारे में बात हो गया। और बात करें इसके इंटरनल फीचर्स के बारे में तो ये आता है 12 वाट का RMS स्टूडियो साउंड के साथ में, जो कि आपको एक स्पीकर 6 वाट का है क्योंकि ये 2 स्पीकर वाला है, और इसमें 2500 mAh का बैटरी है जो कंपनी क्लेम करता है 10 घंटा का प्लेबैक अगर 60 वॉल्यूम में अगर आप यूज कर रहे हैं तो। ये वो एक्चुअल में ये 3 घंटा में फुल हो जाएगा, कंपनी क्लेम करता है, जो कि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से 3 घंटा भी फुल तो हो जाता है। और जो 10 घंटा का प्लेबैक का है वो भी लगभग 10 घंटा प्लेबैक दे देता है, क्योंकि मैंने ये लगभग 80 वॉल्यूम में यूज किया था तो लगभग 6 से 7 घंटा आराम से चल गया। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो 60 वॉल्यूम में यूज करेंगे तो 10 घंटा तो चल ही जाना चाहिए। और ये वैसे ही 5.0 ब्लूटूथ के साथ में आता है, तो अगर आप लोग ब्लूटूथ 5.0 है तो आराम से कनेक्टिविटी हो जाएगा। और इसमें FM भी है, तो अगर FM यूज करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको ये टाइप सी का जो केबल है वो आपको लगाना पड़ेगा, उसके बाद में ही आपको इसमें यूज करना पड़ेगा। तो चलते हैं इसको सबसे पहले इसको ऑन करते हैं और देखते हैं इसमें कैसे कनेक्टिविटी होता है और इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। Bluetooth mode. ओके, ये बोट ने इस बार अच्छा काम किया है कि जो स्टार्टिंग जो साउंड है उसका बहुत मिनिमम साउंड दिया है, क्योंकि बहुत स्पीकर में बहुत इरिटेटिंग साउंड देता है, तो वो अच्छा काम किया है। और इसको हम कनेक्टिविटी करेंगे तो यहाँ पर स्टोन 620 का आपको कनेक्टिविटी आपको दिख जाएगा। तो जैसे आपका ये कनेक्ट होता है तो यहाँ पर बैटरी लाइफ भी आपको बता देता है। तो अभी फिलहाल ये 80% है। अगर आप लोग हेडफोन यूज नहीं कर रहे हैं तो हेडफोन लगा लीजिए कि आपको साउंड का अच्छा क्वालिटी आपको सुन पाए। तो चलिए हम इसको नॉन कॉपीराइट म्यूजिक कुछ म्यूजिक चलाते हैं। You're just like the bad girl, in me she's the best. Easy with the sad girl, she'll put you to the test. Now she's just a mad girl, laying on your chest. ओके, साउंड क्वालिटी आपको लगभग समझ में आ गया होगा कि लगभग ये कैसा साउंड क्वालिटी दे रहा है। और इसमें जैसे कि मैंने बताया था कि इसमें आपको कॉलिंग फीचर्स भी आपको देखने मिल जाता है, जो कि यहाँ पर माइक है। तो माइक में ये सामने वाला को कैसा साउंड क्वालिटी आएगा तो वो आप एक बार सुन लीजिए, उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हैं कि कैसा क्वालिटी है। तो गाइस ये साउंड सुन रहे हैं, ये कॉल रिकॉर्डिंग का साउंड है और मैंने ये रिकॉर्ड किया है 1 फीट की दूरी में। तो अगर आप लोग अगर कॉलिंग में बात करना चाहते हैं तो ऐसा साउंड आएगा। तो मेक श्योर आप लोगों को ये सेटिस्फैक्शन है कि हाँ क्वालिटी आपको कैसा मिल रहा है। तो जैसे कि आप लोग सुने होंगे कि ये जो क्वालिटी है ये कॉल रिकॉर्डिंग का साउंड है, तो इसके लिए आपको आवाज तो ऑब्वियसली बकवास से लगेगा क्योंकि कॉल रिकॉर्डिंग का ऐसे ही साउंड आता है। तो ये रियली यूज करने के लिए, तो ओवरऑल इसको टेम्पोररी यूज करने के लिए तो लगभग ठीक ही कहेंगे। तो अगर ये सारे अगर फीचर्स के अगर साइड में रखते हैं, अगर मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस अगर आपको शेयर करें तो ये लगभग 1500 के नीचे में, जैसे कि बताया था कि पहले से कि मैंने परचेज किया है 1400 रुपए में। 100 रुपए जो अमेजोन का कैशबैक मिला के हिसाब से मुझे 1400 रुपए पड़ गया। 1400 रुपए के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये
ये लगभग ठीक ही है प्रोडक्ट, लाउड भी है, क्लियर भी है। पर अगर आप लोग जो बेस से अगर जो वूफर जो साउंड सुनना चाहते हैं तो उसके लाइक थोड़ा इसमें आपको निराश कर सकता है, क्योंकि इसका जो बेस का जो क्वालिटी है वो उतना वूफर जैसा साउंड नहीं आ रहा है। अगर आप लोग पार्टी के लिए यूज करना चाहते हैं तो आपको थोड़ा बहुत निराश हो सकते हैं, क्योंकि इसका लाउड तो अच्छा खासा है मगर वूफर जैसा फील नहीं आ रहा है। अगर मूवी वगैरह अगर देखना चाहते हैं तो क्लियरिटी बहुत अच्छा है, आपको साउंड अच्छे से समझ में आ जाएगा कि क्या इसमें बोलना चाह रहा है, क्योंकि 100% वॉल्यूम करने के बाद में भी थोड़ा सा भी डिस्टॉर्शन आपको सुनने नहीं मिलता है। तो ओवरऑल मेरे हिसाब से आपके परचेज के लायक है, पर आपको अगर ज्यादा वूफर का साउंड नहीं सुनना चाहते हैं तो आई होप ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, और इसको खरीदना है कि नहीं खरीदना है आप डिसाइड कर लिए होंगे। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए वीडियो लाइक करें, और चैनल में नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर दें। मिलते हैं ऐसे ही वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड डियर।